दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने एलएन जी के जीएस में। मैं हूं अमृत मिश्रा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों से चर्चा करने वाला हूं कि किस पे टाइपिंग करना ज्यादा बेहतर होता है, टाइपराइटर पे या फिर कंप्यूटर पे। अगर आप टाइपराइटर पे टाइपिंग करते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है, इस पे डीपली चर्चा करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, टॉपिक को फटाफट शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बात करें टाइपराइटर पे टाइपिंग करने में किन चीजों का ध्यान रखना होगा और कंप्यूटर पे टाइपिंग करने पे किस पे कितना बेनिफिट है, वो अभी हम तुरंत समझ लेंगे। तो दोस्तों, बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि कंप्यूटर पे टाइपिंग करने से बेहतर है कि वो टाइपराइटर पे टाइपिंग करे। दोस्तों, कुछ जगह पे उनकी बातें सही हैं, कुछ जगह पे उनकी बातें गलत हो जाएंगी। जैसे कि मान लीजिए अभी आपका बेल्टॉन का एग्जाम होने वाला है और आपको टाइपिंग करना है मंगल फॉन्ट पे। मंगल एक स्पेशल फॉन्ट है जो इस पे सिंपल सी बात है, टाइपराइटर पे टाइपिंग करके आप सिलेक्शन ले ही नहीं पाए। दोस्तों, टाइपराइटर पे टाइपिंग सीखने के लिए कुछ लोग इसलिए भी जानते हैं क्योंकि उस पे हाथ आपका अच्छे तरीके से फ्रेश होता है और सिंपल सी बात है, उसमें शुरुआत में अगर आप उस पे टाइपिंग कर लेते हैं तो फिर कंप्यूटर पे टाइपिंग करने में आपको आसानी होती है, ऐसा माना जाता है और ये बात सही भी है। लेकिन अगर आपने किसी फॉर्म को भर रखा है तो आपको सबसे पहले जो टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए वो कंप्यूटर पे होना चाहिए, क्योंकि कहीं भी जो आपका एग्जाम हो रहा है दोस्तों, ज्यादातर वो आपको कंप्यूटर बेस ही हो रहा है। तो कंप्यूटर पे ही आपको टाइपिंग का टेस्ट लिया जाएगा, ना कि टाइपराइटर पे लिया जाएगा। तो इस बात को आपको दिमाग में रखना है। प्लस में अगर बात करें टाइपराइटर में टाइपिंग करने में क्या फायदा है, तो देखिए टाइपराइटर में टाइपिंग करने से आपको पहला फायदा ये होता है कि उसमें किसी भी प्रकार का आपको कोई भी डिस्ट्रैक्शन या फिर आप सोचिए कि आपका माइंड डाइवर्ट नहीं हो पाएगा, आप आराम से टाइपिंग पे फोकस कर पाएंगे। वहीं अगर आप कंप्यूटर पे टाइपिंग कर रहे हैं तो हो सकता है कि सिंपल सी बात है, आपको कोई भी नोटिफिकेशन आ जाए या आपको किसी और चीज को बीच में करने की इच्छा है तो फिर आपका माइंड भी डाइवर्ट होगा। तो जिस तरीके से मान लीजिए कि मैंने आपको बेल्टॉन का 3000 क्वेश्चन वाला पीडीएफ दिया, तो अगर वो पीडीएफ आपके पास प्रिंट आउट रहता तो बहुत ज्यादा चांस था कि आप उस पीडीएफ को निकाल के पढ़ पाते। लेकिन अगर वो पीडीएफ के रूप में है दोस्तों, जो कि आपके मोबाइल फोन में है, तो बहुत कम चांस है कि आप उसके 3000 क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाएंगे। इसलिए मैंने आपके लिए एक टेस्ट सीरीज का प्रोग्राम लॉन्च किया है। अगर आप सिंपल सी बात इंटरेस्टेड है तो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहां पर आपको इस टेस्ट से रिलेटेड आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब बात करते हैं टाइपराइटर और कंप्यूटर पे टाइपिंग में क्या दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको समझना होगा, मैं आपको एक स्टोरी सुना रहा हूं, उस स्टोरी को ध्यान से सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मिस्टेक कहां पे होता है। अभी से कुछ दिन पहले एक वैकेंसी थी जिसमें सिंपल सी बात है डाटा एंट्री ऑपरेटर की वो वैकेंसी थी। उसमें मेरे जो कुछ स्टूडेंट थे उन्हें मैंने पटना भेजा था टाइपिंग टेस्ट देने के लिए और वो गए। तो दोस्तों, जिस दिन टाइपिंग टेस्ट होने वाला था उस दिन मेरे स्टूडेंट के साथ उसका कोई रिलेटिव भी आया था और उसने कहा कि मुझे भी टाइपिंग टेस्ट देना है, मैं ऑलरेडी टाइपराइटर पे प्रैक्टिस करता हूं। तो मुझे लगा कि अभी अगर कोई स्टूडेंट अपने साथ किसी को लाया तो मैंने उसे भी वहां पर टाइपिंग टेस्ट के लिए भेज दिया। अब टाइपिंग टेस्ट के लिए भेज देने के बाद, जबकि उस लड़के ने टाइपराइटर का अभ्यास किया था और वो इस जो हमारे स्टूडेंट थे उससे भी ज्यादा स्पीड था उसके पास, लेकिन वहां पर एक मिस्टेक हो गई और उसके कारण से उनका सिलेक्शन जो है नहीं हो पाया उस स्टूडेंट। दोस्तों, जब मैंने उस स्टूडेंट से पूछा कि आपसे क्या गलती हो गई जिसके कारण आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आपकी तो स्पीड भी ज्यादा थी, तो उसने बताया कि सर मुझे कीबोर्ड के बारे में नॉलेज नहीं था। जी हाँ दोस्तों, आपको बहुत सारे लोगों को अगर आपने डायरेक्ट सिर्फ टाइपराइटर पे अभ्यास किया है तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है, जो उस लड़के के साथ हुआ। अगर आपको कीबोर्ड का नॉलेज नहीं है तो फिर आपके लिए दिक्कत खड़ा होगा, क्योंकि कीबोर्ड पे दोस्तों उसके कीबोर्ड पे कैप्स लॉक का बटन ऑन था। उसने ध्यान ही नहीं दिया कि कीबोर्ड पे कैप्स लॉक का बटन ऑन है और उसके चलती में दोस्तों उसके कारण उसका पूरा टाइपिंग खराब हो गया। उसने बड़े स्पीड में टाइपिंग किया लेकिन सारे वर्ड उसने गलत टाइप कर दिए, इसलिए उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो अगर आप सिंपल से बात है टाइपराइटर पे टाइपिंग करते हैं तो करिए, लेकिन आपको ध्यान रखना है अगर मंगल फोन का टाइपिंग आप सोच रहे हैं टाइपराइटर पे करके जाए तो ये आपकी बेवकूफी है। आपको मंगल फोन का टाइपिंग टाइपराइटर पे नहीं हुआ, उसके लिए आपको कंप्यूटर पे करना होगा। इंग्लिश टाइपिंग ठीक है आप करिए टाइपराइटर पे, अच्छी बात है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात दोस्तों इसमें ये है कि यदि आप सिंपल सी बात है टाइपराइटर पे टाइपिंग करते हैं तो एग्जाम से एक आध मंथ पहले कम से कम किसी इंस्टीट्यूट में या खुद ही कीबोर्ड खरीद के मोबाइल से भी सिंपल सी बात है आप टाइपिंग का अभ्यास कर लीजिए, ताकि आपको अच्छे तरीके से कीबोर्ड का नॉलेज हो जाए। अगर आप कीबोर्ड का नॉलेज सही तरीके से ले लेंगे एग्जाम से एक आध मंथ पहले तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, फिर आप कहीं भी टाइपिंग करें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपको ये टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।